नमस्कार, बिहार चुनाव ब्रेकिंग देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ परवीन शेख। इस वक्त की बड़ी खबर पीएम मोदी की रैली से जुड़ी है। आपको बता दें कि दूसरे चरण के लिए चुनाव प्रचार अपने उफान पर है। एनडीए लगातार यहां पर रैलियां कर रहा है। पीएम मोदी की बैक टू बैक रैलियां हो रही हैं और जहां पीएम मोदी के निशाने पर आरजेडी है। बेतिया में जनसभा को संबोधित करते हुए एक एक करके पीएम मोदी ने बताया कि किस तरह से आरजेडी ने अपने नारों के जरिए और अपने कैंपेन के जरिए ये बताया है कि अगर महागठबंधन की सरकार बनी तो बिहार का भविष्य क्या होगा। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि पहले चरण में 65 वोल्ट का झटका जो है वो जनता ने महागठबंधन को दे दिया है। इस पर ज्यादा चर्चा के लिए मेरे साथ जुड़ रहे कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव सिंह। सर, पीएम मोदी ने तो आज एक बार फिर आरजेडी को पूरी तरह से एक्सपोज कर दिया। देखिए, जब पीएम मोदी बोल रहे होते हैं तो सिर्फ एक पार्टी का वरिष्ठ नेता नहीं बोल रहा होता है, देश का प्रधानमंत्री बोल रहा होता है। और वो प्रधानमंत्री जो पिछले 11 साल से मतलब तीसरी बार जीत दर्ज करके देश की सत्ता में है। और दूसरी एक बात और भी है, सिर्फ ये सेंटर से कनेक्टेड नहीं है। पीएम मोदी को पता है कि उनकी पार्टी बिहार में भी है और उस बिहार में जहाँ की नीतीश सरकार का दबदबा है, जहाँ सुशासन बाबू से नीतीश जो जी फेमस हैं। एक बात देखिए, लगातार पीएम मोदी ने अपने भाषणों में चुनावी रैलियों में सिर्फ चुनावी रैली के हिसाब से नहीं बोला, उन्होंने हमेशा एक रोड मैप दिया, एक विजन दिया। और पीएम मोदी को जिस तरह से एक विकास पुरुष तौर पर लोग देखते हैं, जिस तरह से उन्होंने गुजरात में 15 साल को एस्टैब्लिशमेंट दिया, जिस तरह से गुजरात को एक काफ़ी डेवलप स्टेट बनाया, तो वो आज यही कारण है कि वहाँ से कांग्रेस को खदेड़ दिया गया है। एक तरह से कहा जाए परमानेंटली खदेड़ दिया गया है। तो पीएम मोदी जब भी कुछ बोल रहे हैं, चाहे वो कट्टा की बात कर रहे हों, चाहे वो ये कह रहे हो कि बच्चों को रंगदार बनाने की बात कही जा रही है, सीतामढ़ी बेतिया की रैली में जिस तरह से उन्होंने हमला बोला, तो ये सीधे सीधे बिहार की जनता के दिल और दिमाग पे गहरा असर डालता है। क्योंकि पीएम मोदी ने कभी भी इस तरह के अब चाहे गुजरात की सरकार की बात करें, चाहे सेंटर में, इस तरह कभी राजनीतिक हवा कभी दी नहीं। लेकिन जब ये बोल रहे हैं अभी, तो सीधे सीधे जिसके लिए लालू सरकार बदनाम थी और जिसके लिए इनके बेटे तेजस्वी यादव को राहुल गांधी ने कभी भी मुख्यमंत्री के चेहरे के तौर पे नहीं स्वीकार किया, तो अब सीधे सीधे स्ट्राइक कर रहा है कि पीएम मोदी अब पूरी उस चीज़ को जो 90 से 2005 का जो दौर था उसको लाके सामने रख रहे हैं। और ख़ास तौर पे यही बिहार की जनता को डर भी है, जिस बम्पर वोटिंग को लेके महागठबंधन भुनाने की कोशिश में लगा हुआ है कि इस भीड़ को, इस बम्पर भीड़ को हम दिखाएं कि सरकार बदलने के तौर पर लोग निकले हुए हैं। तो ये अब उसको समझ में आने लगा है कि ये जो महिलाएं दिख रही हैं, ये जो यूथ दिख रहा है, ये सरकार बदलने वाले नहीं है। ये आप जो लालू यादव कह रहे हैं रोटी पलटनी, तस्वीरें हम दिखा देते हैं पीएम मोदी की रैली की। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में सबसे ज्यादा महिलाओं की ही संख्या नजर आ रही है। आप देख सकते हैं पहली पंक्ति से लेकर आखिरी पंक्ति तक सिर्फ महिलाएं ही महिलाएं नजर आ रही हैं। ये जो बता रहा है कि सीएम नीतीश की तरफ से और पीएम मोदी की तरफ से जो महिला केंद्रित योजनाएं बनाई गई और जिनका दावा किया गया, जो घोषणाएं की गई, उसका असर भी इन चुनाव प्रचार में नजर आ रहा है। राजीव सर, बेतिया की जो रैली है, इससे पहले अमित शाह की भी एक रैली हुई, उसमें भी उन्होंने आरजेडी को निशाने पर लिया। इसका कितना दबाव महागठबंधन पर? देखिए, राजनीति में हर कोई अपनी बयानबाजी जारी रखता है। पीएम मोदी भी बयान दे रहे हैं, अमित शाह भी बयान दे रहे हैं, लेकिन अब इस बयान के काउंटर तौर पर देखा जाए तो तेजस्वी यादव हों या पवन खेड़ा हों, राहुल गांधी हों या फिर खुद कांग्रेस के अध्यक्ष हों मल्लिकार्जुन खड़गे साहब, जो आज बयान दे रहे थे, एक्सक्लूसिव इंटरव्यू वगैरह चैनल वगैरह पे घूम घूम के दे रहे हैं, तो इनका बयान मैटर नहीं करता है। क्योंकि लगातार ये घूम फिर के वही बात, वोट चोरी, SIR, अरे भाई उससे आगे बढ़ो। आप 1984 के बाद बहुमत से आ ही नहीं पाए सेंटर में, स्टेट से सारे राज्यों से आप लोग उखड़ गए, मात्र 3 राज्यों में आपकी सरकार है, कभी भी वो सरकार गिर सकती है, आज न कल वाली स्थिति है। तो ये लगातार इस चीज़ को समझना होगा कि भाई आप जनता के नब्ज को आपने अब तक क्यों नहीं समझा। अभी भी दूसरे चरण में आप फ्रेंडली फाइट कर रहे हैं, कहलगांव में लड़ रहे हैं, आप भागलपुर के 2-2 बताइए एरिया में लड़ रहे हैं, आप जहाँ जहाँ देखिए पहले चरण के भी चुनाव की बात करें तो महागठबंधन के नेताओं को समझ में आ जाना चाहिए था कि आखिर जहाँ जहाँ फ्रेंडली फाइट कर रहे हैं कम वोटिंग क्यों हुई, क्यों वोटिंग परसेंटेज गिरा। क्योंकि लोग निराश हैं, लोग हताश हैं कि भाई किसके फेवर में वोट करें, किसके फेवर में जाके हम प्रचार करें। तो ये लगातार महागठबंधन जो कहा जाए और तेजस्वी यादव भी कहा जाए, तो ये आपस में लड़ रहे हैं। तो जनता को क्या चाहिए? जनता को डेवलपमेंट चाहिए, जनता को अपना बदलता हुआ बिहार चाहिए।
जनता को आपका अपना विकसित बिहार चाहिए और यही सिर्फ भाषणों से नहीं होता है। तो राजीव सर, पीएम मोदी ने भी इसका जिक्र किया, जिस तरह से बच्चा एक आरजेडी की रैली में खुद को रंगदार बनने की बात कर रहा है, तो पीएम मोदी ने कहा कि आपका बच्चा रंगदार बने या डॉक्टर बने या आपको डिसाइड करना है। तो इसका सीधा संदेश जनता के बीच गया, एक बड़ा इम्पैक्ट भी छोड़ेगा। देखिए, जानती हैं हम लोग बिहार से रहने वाले हैं, हमने देखा है गलियों में कैसे कट्टे लहराए जाते थे। किसी की बेटी किसी के बहन जाती है, 12 साल का बच्चा कट्टा लेके कब किसको बिड़ा दे कि नहीं ये मतलब हमारा जो अदावत है, हम राजद से हैं, हम यादव हैं, हम मुस्लिम हैं, जो भी है। तो इस तरह की चीज़ें बच्चों के अंदर भर दी गई थी। दूसरी बात एक चीज़ और भी है, जो रंगदार बनने की जो बात है, जैसे ही पीएम ये बोलते हैं तो उस दौर के जो गार्जियन थे उनको याद आता है कि कैसे हमने दौर देखा, कैसे अपने बच्चों को छुपा कर रखते थे। मेरा बच्चा जब स्कूल जाता था या मेरा बच्चा जब कहीं दूर जाता था तो शाम को कई बार क्या होता था कि बोरी में उसकी डेड बॉडी निकल के आती थी। तो ये सारी चीज़ें राजद के समय में बिहार की जनता ने देखा है और इसीलिए कह रहे हैं कि भाई रंगदार नहीं बनेगा बिहार का बच्चा, बिहार का बच्चा डॉक्टर बनेगा, बिहार का बच्चा वकील बनेगा, बिहार का बच्चा आईएएस बनेगा, बिहार का बच्चा कुछ भी करेगा लेकिन रंगदार नहीं बनेगा, बिजनेस करेगा। तो ये पीएम का जो बोलना है कहीं ना पूरे जंगल राज के सिनारियों को ला के फिर से पटक देना है। और ऐसे में तेजस्वी को कहीं ना कहीं पूरी तरह से बेनकाब कर रहे हैं कि तेजस्वी मतलब सेकेंड एडिशन ऑफ लालू यादव, न्यू एडिशन ऑफ लालू यादव। और ऐसे में कभी भी किसी कीमत पर सेकंड फेज में भी जो एक तरह जनता जो मन बना के चली है कि नहीं हमें फिर से कंटिन्यू करना है एनडीए सरकार को ही, तो ये कहीं ना कहीं एक बड़ी हार लिख रहा है। और पीएम का स्टेटमेंट अगर आ रहा है तो सोच रही हैं, पीएम को लोग पसंद करते हैं सुनना, पीएम को देखना पसंद करते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने विकास पर नीतियों से, उन्होंने अपने जो दूरदर्शिता से, विजन से, रोड मैप से पूरा का पूरा, देखिए एक डबल इंजन की सरकार बहुत मैटर करती है। दूसरी बात सबको पता है कि केंद्र सरकार के पास पैसे हैं, राज्य सरकार के साथ मिलके जो बार बार जो कहा जाता है डबल इंजन, चाहे बिहार पर कितना भी बड़ा बोझ हो लेकिन डबल इंजन की सरकार उस बोझ को खींच ले जाएगी। एक नए विजन के तहत, एक नए रोड मैप के तहत बिहार का तकदीर संवार सकती है, बिहार को बदल सकती है। राजीव सर, इस तमाम बातचीत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो बिहार में दूसरे चरण के लिए जो प्रचार है वो धुआंधार हो रहा है। पीएम मोदी के बैक टू बैक रैलियां, बेतिया में जिस तरह से आरजेडी को पीएम मोदी ने एक्सपोज किया है तो उसका दबाव भी महागठबंधन पर साफ साफ नजर आ रहा है। यानी 122 सीटों की जो ये जंग है वो काफी दिलचस्प होने वाली है। बड़ी खबर में मेरे साथ इतना ही। कैमरामैन कुणाल के साथ मैं परवीन शेख, कैपिटल टीवी।